ओह, तो आज का सबसे बड़ा फिश हमारा ये है, क्या बोलते हैं इसको? हो गया मछली। पैसा वसूल, इतना दूर आया उसका। अरे बड़ा, इसका कबाब बनाएंगे, कबाब। पता नहीं कहाँ फंस गई, साला फंसा तो है। है ना? तेरी तो पूरा कबाब बिरयानी बनाया क्यों? अरे एक आटा छोटा हो गया, ये टूट गया। टूट लाख साला, बंद कर दो है। यार
भाई दिनों भाई खींचा अभी एक। अरे यार आधा किलो का ऊपर वाला 800 ग्राम कबाब। ये पहले मुंह मारता ना सबसे पहले। डोरी मोटा है बोलो। यहाँ ऐसा करो। अरे दिन और थोड़ा सामने करो। हो गया। अच्छी फंसा है रही कांटा में, इधर ऐसा कांटा फंस गया, लंगर फंस गया। देखिए तो जाता है। अरे टिंडू भाई दिनों भाई का मच्छी फंसा है बड़ा वाला। अभी देखते हैं निकाल पाता है ये नहीं। निकाला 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 दिनों भाई निकाला फिर फंस गया। देखते हैं क्या है कांटे में, क्या है। सुअर भाई साइज देखो। कहाँ गए? 1.5 किलो 2 किलो मेरा खाली वेट देख रहे 2 किलो के आसपास है लगता है। तेरा होगी सब्जी कटलेट। अभी कुछ फायदा है मेरा भी, खाते हैं अभी बड़ा वाला खाते हैं। फंसा है कि अरे फिर टूट गया। वेस्ट वेट अरे कोरस में रगड़ता है। हाँ मुश्किल रगड़ रगड़ के ना। रगड़ी है तो नहीं चाप दिया ना। चलो यार शाम हो गया है और आज फिशिंग में मज़ा आ गया यार, बहुत सालों के बाद में। अभी दिखाते हैं आपको, हम बाहर आ गए समुंदर से। अभी दिखाते हैं क्या क्या मछली पकड़े। आज कांटा भी ख़त्म हो गया, लंगर भी ख़त्म हो गया। क्या इधर अरे कहाँ रखा है तुम? इधर मेरा इधर रखा है। और सब सामान वामान इधर। और अभी सनसेट होने वाला है। सनसेट बच गया रे भाई। गया यार, पूरा थक गए। कहने पर टिक के रखा है। तो आज का सबसे बड़ा फिश हमारा ये है, क्या बोलते हैं इसको,
इसका बनाएंगे, क्या बोलते हैं इसको, कटलेट, क्या बोलते हैं, कबाब फ्राई। कबाब नहीं रे, क्या बोलते हैं इसको, भुजिया। बहुत दिन के बाद, बहुत दिन के बाद। कितना होएगा, 1.5 2 2 किलो। 2 किलो भाई, बाकी तो इधर अपना छोटा मोटा। तो पैसा वसूल हो गया आज का तो पूरा का पूरा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।